Good morning, everyone. I'm again here with you with my new lecture video. In this video, we will study about cultivation of bacteria. So let's start. What is the meaning of cultivation of bacteria? Cultivation means growth of bacteria. Sometimes we need to grow our bacteria for the production of antibiotics, vitamins, wines, and so many things for so many purposes. So in this video, we will study what are the basic nutritional requirements for the growth of bacteria and how to cultivate a bacteria. In this video, we will study about the basic requirement, nutritional requirements of the bacteria, what are the types of bacteria like phototrophs, chemotrophs, autotrophs, and heterotrophs, obligate parasites. What are how many types of bacteria, media for the growth of bacteria, physical condition for growth, what are the basic physical condition required for the growth of bacteria, and last, cultivation of aerobic and anaerobic bacteria. So first, we will study the basic requirements for growth. What are the basic requirements of growth of bacteria? There are two basic requirements. First one is physical requirement and the second one is chemical requirements. As name indicate, in physical requirement, we will study about the basic temperature, pH, oxygen, pressure. And in chemical requirements, we will study about the basic chemicals, essential chemicals need for the growth of bacteria. So in physical requirements, we will study about the temperature, pH, oxygen, hydrostatic pressure, and osmotic pressure. In chemical requirement, carbon, nitrogen, sulfur, phosphorus, trace elements, oxygen, organic growth factor. Further, we will study one by one. So first is nutritional requirement of bacteria. All forms of life, from microorganisms to human beings, share nutritional requirements for growth and functioning. जितने भी हमारी लाइफ होती है, चाहे वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, चाहे वो ह्यूमन बींग्स हैं, एनिमल्स हैं, जो भी हैं, सबको ग्रोथ के लिए, अपने फंक्शनिंग करने के लिए कुछ न्यूट्रिशनल की रिक्वायरमेंट होते हैं. विदाउट न्यूट्रिशन वी आर नॉट एबल टू ग्रो प्रॉपरली. सो कॉमन रिक्वायरमेंट्स कौन से हमारी? फर्स्ट वन इज सोर्स ऑफ एनर्जी. वट इज द सोर्स ऑफ एनर्जी? ऑर्गेनिजम्स विच रिलाई ऑन केमिकल कंपाउंड फॉर देयर एनर्जी आर कॉल्ड हेटरोकेमोट्रॉप्स. वो ऑर्गेनिजम्स जो रिलाई करते हैं, जो डिपेंड होते हैं केमिकल कंपाउंड्स पे अपनी एनर्जी के लिए, उन्हें हम कहते हैं कीमोट्रॉप्स. एंड दस विच रिलाई ऑन लाइट एनर्जी आर कॉल्ड फोटोट्रॉप्स. और जो ऑर्गेनिजम्स, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया लाइट के ऊपर डिपेंड करते हैं अपने एनर्जी के लिए, अपने फूड के लिए, उन्हें हम कहते हैं फोटोट्रॉप्स. दिस इज द फर्स्ट पॉइंट, सोर्स ऑफ एनर्जी. नाउ सेकेंड पॉइंट इज सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. Necessary for their metabolism. Electrons are required for their metabolism purpose. Organisms which reduce inorganic compounds as electron donors are lithotrophs, and those which use organic compounds as electron donor are organotrophs. Now third point is source of carbon. Carbon के लिए जो हमारे organism है वो किस पे depend करते हैं? All organisms require carbon in some form to synthesize cell components. जितने भी हमारे organisms होते हैं उनको carbon चाहिए होते हैं अपने cell के components के synthesis करने के लिए. जो cell के basic components होते हैं उनके grow करने के लिए, उनके synthesis करने के लिए carbon की requirement होती है हमारे organisms. Organisms which use CO2 as their only source of carbon. जो ऑर्गेनिजम्स हमारे जो सिर्फ CO2 को यूज करते हैं एज अ सोर्स ऑफ कार्बन, उन्हें हम कहते हैं ऑटोट्रॉप्स. ऑटोट्रॉप्स कौन से हैं? जो सिर्फ CO2 को यूज करते हैं एज अ कार्बन सोर्स. एंड दस विच ऑर्गेनिक कंपाउंड एज देयर कार्बन सोर्स आर कॉल्ड हेटरोट्रॉप्स. और वो ऑर्गेनिजम्स जो ऑर्गेनिक कंपाउंड को, ऑटोट्रॉप्स कौन से हैं? जो सिर्फ CO2 को एज अ कार्बन सोर्स यूज करते हैं, उन्हें हम कहते हैं ऑटोट्रॉप्स. और हेटरोट्रॉप्स कौन से हैं? जो हमारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के ऊपर डिपेंड करते हैं एज अ कार्बन सोर्स. और कार्बन किस लिए रिक्वायर्ड होता है? इनको सेल की सिंथेसिस करने के लिए, सेल के कंपोनेंट्स को बनाने के लिए. फोर्थ वन इज सोर्स ऑफ नाइट्रोजन.
नाइट्रोजन इज नेसेसरी टू फॉर्म सम सेल कंपोनेंट्स. नाइट्रोजन जो होता है हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है सेल के कंपोनेंट्स के लिए. सम बैक्टीरिया कैन यूज एटमोस्फेरिक नाइट्रोजन एंड अदर्स ऑब्टेन नाइट्रोजन फ्रॉम अमीनो एसिड्स एंड और अदर इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स. कुछ जो बैक्टीरिया होते हैं वो यूज करते हैं एटमोस्फेरिक नाइट्रोजन को एज अ सोर्स ऑफ नाइट्रोजन, एंड कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं वो हमारे अमीनो एसिड्स से जो नाइट्रोजन होता है उसको यूटिलाइज करते हैं. फिफ्थ इज सोर्स ऑफ ऑक्सीजन, सल्फर एंड फॉस्फोरस. ऑक्सीजन का, सल्फर का, फॉस्फोरस का सोर्स कौन सा है? दीज आर नेसेसरी फॉर द फॉर्मेशन ऑफ वेरियस सेल कॉम्पोनेंट्स. ऑक्सीजन फ्रॉम वॉटर, मोलिकुलर ऑक्सीजन. ऑक्सीजन कहाँ से लेते हैं? वो पानी से लेते हैं. सल्फर टू सिंथेसाइज सर्टन अमीनो एसिड. अमीनो एसिड के सिंथेसिस के लिए उनको सल्फर चाहिए होता है. इनऑर्गेनिक और एलिमेंटल सल्फर, जो इनऑर्गेनिक सल्फर होता है, जो एलिमेंटल सल्फर होता है उसको यूटिलाइज करते हैं अमीनो एसिड के सिंथेसिस करने के लिए. फॉस्फोरस एसेंशियल पार्ट ऑफ न्यूक्लिक एसिड, ये न्यूक्लिक एसिड का एसेंशियल पार्ट है. फॉस्फेट्स आर सोर्सेस, फॉस्फोरस के लिए वो फॉस्फेट्स के ऊपर डिपेंड होते हैं ऑर्गेनिजम्स. नाउ नेक्स्ट वन इज सोर्स ऑफ मेटल आयंस. पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन आर नेसेसरी फॉर नॉर्मल ग्रोथ ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स. लिविंग ऑर्गेनिजम्स के ग्रोथ के लिए ये सब उनको रिक्वायर्ड होता है. अदर मेटल आयंस लाइक जिंक, कॉपर, मैग्नीशियम आर नीडेड इन ट्रेस अमाउंट. ये सब किस में चाहिए होते हैं? उनको ट्रेस अमाउंट में चाहिए होते हैं, कम अमाउंट में चाहिए. ट्रेस का मतलब होता है कम अमाउंट में चाहिए होता है. मेन जो है वो हमारे क्या है? कैल्शियम, कॉपर, कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, आयरन, ये हमारे मेन है. मोस्ट बैक्टीरिया डू नॉट नीड सोडियम. सोडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती मोस्ट ऑफ बैक्टीरिया को. बट सर्टेन मैराइन बैक्टीरिया, मैराइन बैक्टीरिया कौन से होते हैं? जो पानी के अंदर रहते हैं. साइनो बैक्टीरिया एंड फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया डू रिक्वायर इट. कुछ बैक्टीरिया को सोडियम की रिक्वायरमेंट होती है, पर मोस्ट ऑफ जो बैक्टीरिया होता है उनको सोडियम नहीं चाहिए होता अपनी ग्रोथ के लिए. नेक्स्ट न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट है हमारी प्रेजेंस ऑफ विटामिन्स. ऑल लिविंग माइक्रोऑर्गेनिजम्स कंटेन विटामिन्स एंड विटामिन लाइक कंपाउंड. जितने भी माइक्रोऑर्गेनिजम्स होते हैं, हमारे लिविंग माइक्रोऑर्गेनिज्म होते हैं, वो क्या होते हैं? उनके पास विटामिन्स और विटामिन लाइक कंपाउंड्स होते हैं. These function either as coenzyme for several enzymes or as a building blocks of coenzyme. Coenzyme क्या होते हैं? जो आपके enzymes होते हैं. Enzyme क्या होते हैं? जो reaction को enhance करते हैं, जो reaction को as a supporter होते हैं, reaction को support करते हैं होने में, तो वो होते हैं हमारे coenzyme. तो सॉरी, एंजाइम क्या होते हैं? जो हमारे रिएक्शन को सपोर्ट करते हैं, एनहांस करते हैं. और कोएंजाइम क्या होते हैं? जो एंजाइम्स के रिएक्शन को एनहांस करते हैं. तो ये जो विटामिन होते हैं ये हमें किस लिए चाहिए होते हैं? कोएंजाइम्स की सिंथेसिस के लिए, फंक्शनिंग के लिए. नेक्स्ट वन इज रिक्वायरमेंट ऑफ वाटर. वाटर की रिक्वायरमेंट तो सभी को होती है. ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स रिक्वायर वाटर. सभी को वाटर चाहिए होता है. इन केस ऑफ बैक्टीरिया ऑल न्यूट्रिएंट्स मस्ट बी इन एक्वा सॉल्यूशन बिफोर दे एंटर द सेल. वाटर इज हाईली पोलर एंड प्रोवाइड्स सुटेबल एनवायरमेंट फॉर वेरियस मेटाबोलिक रिएक्शंस. वाटर आल्सो प्रोवाइड रेसिस्टेंट टू सडन टेम्परेचर चेंजेस इन द एनवायरमेंट. हम सभी को पता है कि वाटर तो सभी के लिए रिक्वायर्ड होता ही है. वाटर से उनको ऑक्सीजन भी मिलती है. वाटर के जो है हमारा न्यूट्रिएंट्स को डिजोल्व करने के भी काम आते हैं. तो वाटर की रिक्वायरमेंट तो सभी बैक्टीरिया को चाहिए अपनी ग्रोथ के लिए. बैक्टीरिया कैन बी डिवाइडेड इनटू, आगे हम ये तो था हमारा क्या था, न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट, बेसिक न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट क्या क्या है बैक्टीरिया की ग्रोथ के लिए. इसमें हमने 8 पॉइंट्स पढ़े हैं. फर्स्ट था हमारा सोर्स ऑफ एनर्जी, सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन, सोर्स ऑफ कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, सल्फर, फॉस्फोरस, सोर्स ऑफ मेटल आयंस, विटामिन एंड प्रेजेंस ऑफ वॉटर. ये थी बेसिक रिक्वायरमेंट फॉर द ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया. अब हम पढ़ते हैं कि बैक्टीरिया कितने टाइप के होते हैं, किस तरह से हम इनको क्लासिफाई करते हैं, ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं. बैक्टीरिया को हम जो है न्यूट्रिशनल के बेसिस पे बहुत तरह से डिवाइड करते हैं. फर्स्ट है हमारा फोटोट्रॉप्स. फोटोट्रॉप्स क्या होते हैं? दीज माइक्रो ऑर्गेनिजम्स यूज लाइट एज अ सोर्स ऑफ एनर्जी. ये जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये लाइट को यूज करते हैं एज अ सोर्स ऑफ एनर्जी. फोटोलिथोट्रॉप्स कौन से होते हैं? दे यूज इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स एज देयर सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन. ये क्या करते हैं फोटोलिथोट्रॉप? फोटोट्रॉप्स क्या होते हैं? जैसे हमने पहले पढ़ा था, जो लाइट के ऊपर डिपेंड करते हैं एज अ सोर्स ऑफ एनर्जी, एज अ सोर्स ऑफ फूड. तो इसमें इसको भी हम फोटोट्रॉप्स को फर्दर दो तरह से क्लासीफाई करते हैं. फर्स्ट है हमारा फोटोलिथोट्रॉप्स. फोटोलिथोट्रॉप्स क्या होते हैं? दे यूज इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स एज देयर सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन. ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड को यूज करते हैं एज देयर सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन. क्रोमेटियम ऑकेनी यूजेस H2S एज इट्स इलेक्ट्रॉन डोनर.
नेक्स्ट है फोटो ऑर्गेनोट्रॉप्स. फोटो ऑर्गेनोट्रॉप्स क्या होते हैं? फोटो लिथोट्रॉप्स इनऑर्गेनिक कंपाउंड पे डिपेंड करते हैं, फोटो ऑर्गेनोट्रॉप्स ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के ऊपर डिपेंड करते हैं. दे यूज ऑर्गेनिक कंपाउंड सच एज फैटी एसिड्स एंड अल्कोहल एज देयर सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. फैटी एसिड्स और अल्कोहल को यूटिलाइज करके ये इलेक्ट्रॉन्स की प्रोडक्शन करते हैं, और ये इलेक्ट्रॉन्स फर्दर इनको सेल कंपोनेंट्स की सिंथेसिस के लिए रिक्वायर्ड होते हैं. इसके अंदर एग्जांपल है रोडोस्पिरिलियम रुब्रम यूजेस सक्सिनेट एज इट्स इलेक्ट्रॉन डोनर. ये सक्सिनेट को यूज करते हैं एज इट्स इलेक्ट्रॉन डोनर. सेकंड फर्स्ट क्लास है हमारी फोटोट्रॉप्स, जिसको हमने फर्दर दो तरह से क्लासीफाई किया था. नेक्स्ट क्लास है हमारी कीमोट्रॉप्स. कीमोट्रॉप्स क्या है? दीज ऑर्गेनिजम्स यूज केमिकल कंपाउंड्स एज देयर सोर्स ऑफ एनर्जी. ये केमिकल कंपाउंड को यूज करते हैं अपने सोर्स ऑफ एनर्जी के लिए. जैसे नाम से इंडिकेट हो रहा है कि कीमो है तो वो केमिकल्स को यूज करते हैं, फोटो है तो वो लाइट को करते हैं. अब कीमोट्रॉप्स को भी फर्दर हम दो तरह से क्लासीफाई करते हैं. कीमोलिथोट्रॉप्स क्या होते हैं? कीमोट्रॉपिक बैक्टीरिया यूज इनऑर्गेनिक कंपाउंड एज देयर सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन. ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड को यूज करते हैं सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की तरह. इसमें भी एग्जाम्पल दिया हुआ है. नेक्स्ट है केमो ऑर्गेनोट्रॉप्स. दीज बैक्टीरिया यूज ऑर्गेनिक कंपाउंड्स लाइक शुगर एंड अमीनो एसिड्स एज इलेक्ट्रॉन डोनर्स. ये शुगर और अमीनो एसिड्स को यूटिलाइज करते हैं एज देयर ऑर्गेनिक कंपाउंड. नेक्स्ट थर्ड क्लास है इसके अंदर ऑटोट्रॉप्स एंड हिटरोट्रॉप्स. अब फर्स्ट क्लास हमने पढ़ी ऑटोट्रॉप्स, सेकेंड हमने पढ़ी कीमोट्रॉप्स. अब थर्ड क्लास हमारे क्या है? ऑटोट्रॉप्स एंड हिटरोट्रॉप्स. Organisms that can use carbon dioxide as their sole source of carbon are called autotrophs. Autotrophs क्या होते हैं? जो carbon dioxide को ही as a main source of carbon use करते हैं, utilize करते हैं. And organisms which use organic compound as their carbon source are called heterotrophs. जो carbon dioxide को use करते हैं उनको हम कहते हैं autotrophs, और जो organic compound को use करते हैं उनको कहते हैं heterotrophs. नेक्स्ट क्लास है इसके अंदर ऑब्लिगेट पैरासाइट्स. ऑब्लिगेट पैरासाइट्स क्या होते हैं? सम बैक्टीरिया हैव नॉट बीन सक्सेसफुली कल्टीवेटेड ऑन एन आर्टिफिशियल मीडियम एंड देयर न्यूट्रिशनल एंड फिजिकल रिक्वायरमेंट आर नॉट अंडरस्टूड. कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जिनको हम आर्टिफिशियल मीडियम में प्रॉपरली ग्रो नहीं करवा सकते, कल्टिवेट नहीं कर सकते, तो उनके जो बेसिक फिजिकल रिक्वायरमेंट जो होते हैं उसको भी हम, क्योंकि आर्टिफिशियल मीडियम में जब ग्रो ही नहीं करवा सकते तो उसके जो बेसिक रिक्वायरमेंट होते हैं उसको भी हम नहीं समझ पाते. दीज बैक्टीरिया कैन बी ग्रो इन अ लिविंग होस्ट. ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये लिविंग होस्ट पे ग्रो करते हैं. जैसे कि हमारा कोरोना वायरस होता है, जो वायरस होते हैं, जैसे कोरोना वायरस है, वो उसको ग्रो करने के लिए एक लिविंग होस्ट चाहिए, उसी की बॉडी में जाके वो ग्रो कर सकता है, कल्टिवेट हो सकता है. उसको हम आर्टिफिशियल मीडिया में ग्रो नहीं करवा सकते. जितने भी वायरसेस होते हैं हमारे वो सभी ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं. ठीक है, इसके अंदर एग्जांपल है माइकोबैक्टीरियम लेप्रे कॉजेज लेप्रोसी, जो लेप्रोसी करते हैं, एंड ट्रिपोनिमा पैलीडियम कॉजेज सिफिलिस, जो सिफिलिस करते हैं, कॉज करते हैं. सो दिस इज द क्लासिफिकेशन ऑफ बैक्टीरिया ऑन द बेसिस ऑफ देयर न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट. इन दिस वी विल स्टडी अबाउट फोटोट्रॉप्स, कीमोट्रॉप्स. फोटोट्रॉप्स मीन्स विच डिपेंड ऑन लाइट. कीमोट्रॉप्स मीन्स विच डिपेंड ऑन केमिकल कंपाउंड्स फॉर देयर सोर्स ऑफ एनर्जी. नेक्स्ट वन इज ऑटोट्रॉप्स एंड हेटरोट्रॉप्स. ऑटोट्रॉप्स यूटिलाइज कार्बन डाइऑक्साइड एज देयर मेन सोर्स ऑफ कार्बन, एंड हेटरोट्रॉप्स यूटिलाइज ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. लास्ट क्लास इज ऑब्लिगेट पैरासाइट. ऑब्लिगेट पैरासाइट्स आर दस पैरासाइट्स और वायरसेस विच डिपेंड ऑन लिविंग होस्ट टू कल्टिवेट. We cannot cultivate these parasites on an artificial medium. So, next topic is our bacteriological media. Media क्या होता है? Media वो basic requirement है, nutritional requirement है जो एक bacteria को चाहिए grow करने के लिए, जिसके अंदर हम artificially अपने bacteria को grow करवाते हैं. Chemically defined media are needed for the cultivation of autotrophs. Chemically defined media is composed of non-chemical compounds. Chemically defined media क्या होता है? जिसके हमें chemical composition जो है वो पता है कि हमने उसके अंदर क्या क्या डाला हुआ है. जैसे अमोनियम क्लोराइड डाला है, मैग्नीशियम क्लोराइड डाला है, कैल्शियम क्लोराइड डाला है, कि हम क्या डाल रहे हैं उसके अंदर वो हमें पता होगा, उसे हम कहते हैं chemically defined media. Chemically defined media are useful in defining the nutritional requirements of heterotrophs, but they are not generally used. इनको हम mainly use नहीं करते, chemically defined media को बेसिकली हम यूज नहीं करते.
However, for routine cultivation of heterotrophs, certain complex raw materials such as peptones, meat extract, and yeast extract are used. So first media which we use to grow our bacteria is nutrient agar media. Agar is used as a non-nutritive solidifying agent when a solid medium is desired along with the nutrients discussed before. Nutrient agar jo hai hamara base most commonly used media hai for the growth of bacteria. Nutrient broth liquid medium that support the growth of heterotrophs. Ye nutrient broth kya hota hai, jo liquid medium hota hai ye hamare heterotrophs ki growth ko support karta hai. Yeast extract is used for improving nutrient quality. ये yeast extract क्या होते हैं, इसको हम क्यों use करते हैं, improve करने के लिए nutrient की quality को, since it contain vitamin B and growth promoting substances. क्योंकि ये इसके अंदर क्या होता है, vitamin B होता है और growth promoting substance होते हैं, जो growth को, growth promoting substance क्या होते हैं, जो growth को promote करते हैं. और vitamin किस लिए हम use करते हैं, enzymes की activity को, functioning को होने के लिए, yes, enzyme की synthesis के लिए. Now, what are the types of culture media? Based on their consistency के अगर base पे consistency क्या होता है, viscosity. उसके basis पे हम तीन तरह से classify करते हैं इसको, solid medium, liquid medium and semi-solid medium. Based on the constituents or ingredients के basis पे, simple medium, complex medium, synthetic और defined medium. Special media को आगे further हम classify करते हैं, enriched media, enrichment media, सेलेक्टिव मीडिया, इंडिकेटर मीडिया, डिफरेंशियल मीडिया. आगे फर्दर हम एक एक करके इनको पढ़ेंगे कि होते क्या है. थर्ड क्लास इज बेस्ड ऑन ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट. ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट के बेसिस पे हम दो तरह से क्लासिफाई करते हैं, एरोबिक मीडिया एंड एनारोबिक मीडिया. नाउ फर्स्ट इज सॉलिड मीडिया. सॉलिड मीडिया के अंदर 2% हमारा क्या होता है, अगार होता है. नीचे एग्जांपल दिए हुए हैं, कॉलोनी मॉर्फोलॉजिकल पिगमेंटेशन और हिमोलिसिस कैन बी अप्रिशिएटेड. इसके अंदर हम इन सब पर्पसेस के लिए इसको यूज करते हैं. एग्जांपल है इसके अंदर न्यूट्रिएंट अगार एंड ब्लड अगार. नाउ नेक्स्ट इज लिक्विड मीडिया. इसके अंदर कोई अगार नहीं होता, क्योंकि अगार हमारा क्या होता है, अगार की प्रॉपर्टी होती है कि वो जब हीट करते हैं उसको तो वो मेल्टेड स्टेट में रहता है, लिक्विड स्टेट में रहता है, पर जब ठंडा हो जाता है तो वो सोलिडिफाई हो जाता है. तो इसीलिए हम अगार को लिक्विड मीडिया में यूज नहीं करते, क्योंकि इसको हमें लिक्विड मीडिया को हमेशा लिक्विड स्टेट में ही रखना है. फॉर इनोक्युलम प्रिपरेशन, इनोक्युलम प्रिपरेशन के लिए, ब्लड कल्चर के लिए, फॉर द आइसोलेशन पैथोजेंस फ्रॉम अ मिक्सचर, उनके लिए हम किसको यूज करते हैं, लिक्विड मीडिया को. इसमें एग्जाम्पल है न्यूट्रिएंट ग्रोथ. सेमी सोलिड में 0.5% अगार होता है. इसका एग्जांपल है SIM. नेक्स्ट है सिंपल मीडिया, बेसल मीडिया. NB क्या है, हमारा न्यूट्रिएंट ब्रोथ है. NA क्या है, न्यूट्रिएंट अगार है. NB कंसिस्ट ऑफ न्यूट्रिएंट ब्रोथ, कंसिस्ट ऑफ पेप्टोन, ईस्ट एक्सट्रैक्ट एंड NaCl. और NB न्यूट्रिएंट ब्रोथ प्लस 2% अगर उसके अंदर हम अगार डाल देते हैं तो उसको हम कहते हैं न्यूट्रिएंट अगार. कम्प्लेक्स मीडिया क्या होता है, मीडिया अदर देन बेसल मीडिया, दे हैव एडेड इंग्रेडिएंट्स प्रोवाइड स्पेशल न्यूट्रिएंट्स. कम्प्लेक्स मीडिया को हम स्पेशल पर्पस के लिए ही यूज करते हैं. कम्प्लेक्स मीडिया के अंदर कुछ अलग से इंग्रेडिएंट्स जो है हम ऐड करते हैं. सिंथेटिक और डिफाइंड मीडिया क्या होता है, मीडिया प्रिपेयर्ड फ्रॉम प्योर केमिकल सब्सटेंसेस एंड इट्स एग्जैक्ट कम्पोजिशन इज नोन. जिसके हमें एग्जैक्ट कम्पोजिशन पता हो और प्योर केमिकल सब्सटेंसेस से ही हम बनाते हैं, इसीलिए इसका नाम है डिफाइंड, जिसका हमें पहले से पता हो. पेप्टोन वाटर इज इक्वल टू 1% पेप्टोन प्लस 0.5% NaCl इन वाटर. ये होता है हमारा डिफाइंड और सिंथेटिक मीडिया. एनरिच मीडिया, एनरिच नाम से पता चल रहा है कि वो किसी चीज में रिच है, उसके अंदर बहुत ज्यादा क्वांटिटी में वो चीज प्रेजेंट है. सब्सटेंसेस लाइक ब्लड, सीरम, एग आर एडेड टू द बेसल मीडिया. जो आपका सिंपल मीडिया होता है उसके अंदर आप ब्लड, सीरम या फिर एग एड कर देते हो. Used to grow bacteria that are exerting in their nutritional needs. जिनको इन सब ब्लड की, सीरम की, एग की रिक्वायरमेंट होती है, उन्हीं बैक्टीरिया को हम एनरिच बैक्टीरिया में मीडिया के अंदर ग्रो करवाते हैं. क्योंकि हम इसके अंदर ब्लड, सीरम ऐड करते हैं तो ये हमारे लिए थोड़ा एक्सपेंसिव हो जाता है, तो स्पेसिफिक बैक्टीरिया के लिए ही हम इसको यूज करते हैं, सभी के लिए इसको यूज नहीं करते. इसमें एग्जाम्पल है ब्लड अगार, चॉकलेट अगार. ये ब्लड और चॉकलेट अगार के एग्जाम्पल वो दिखाई, फिगर दिखाई है किस कलर के होते हैं.
एनरिचमेंट बैक्टीरिया वो था एनरिच्ड बैक्टीरिया, ये है एनरिचमेंट बैक्टीरिया। लिक्विड मीडिया यूज टू आइसोलेट पैथोजन फ्रॉम अ मिक्स कल्चर, पैथोजन क्या होते हैं जो हार्मफुल होते हैं हमारे बैक्टीरिया, तो उनको आइसोलेट करने के लिए हम लिक्विड मीडिया को यूज करते हैं। मीडिया इज इनकॉर्पोरेटेड विद इनहिबिटरी सब्सटेंसेस टू सप्रेस द अनवांटेड ऑर्गेनिज्म। हमें क्या करना है, एक बैक्टीरिया को ही आइसोलेट करना है, निकालना है, तो बाकी सारे बैक्टीरिया की ग्रोथ को हमें सप्रेस करना है, खत्म करना है, ताकि हम दूसरे बैक्टीरिया को ना ले सकें। तो इसलिए हम उसके अंदर क्या डालते हैं, इनहिबिटरी सब्सटेंसेस ऐड करते हैं। सेलेनाइट एफ ग्रोथ फॉर द आइसोलेशन ऑफ साल्मोनेला एंड सिजेलिया, अल्कलाइन पेप्टोन वाटर फॉर विब्रियो कोलरे, इन सब इनके पर्पज के लिए हम इसको यूज करते हैं। लास्ट मीडिया है आपका सेलेक्टिव मीडिया। द इनहिबिटरी सब्सटेंसेज एडेड टू अ सॉलिड मीडिया, हम क्या करते हैं इनहिबिटरी सब्सटेंसेज ऐड करते हैं। सेलेक्टिव मतलब कि हम किसी एक पर्टिकुलर बैक्टीरिया के लिए इसको यूज करते हैं, तो हमें जब एक पर्टिकुलर बैक्टीरिया ग्रो करवा मतलब आइसोलेट करना है, तो बाकी सारे बैक्टीरिया की ग्रोथ हमें क्या करनी पड़ेगी, सप्रेस करनी पड़ेगी। तो इसीलिए हम इसके अंदर क्या ऐड करते हैं, इनहिबिटरी सब्सटेंसेज ऐड करते हैं। इसमें एग्जाम्पल है मैक कॉनिज मीडियम फॉर ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, ये सिर्फ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के लिए ही यूज करते हैं। TCBS फॉर बी कोलरा, एलजी मीडियम, एम ट्यूबरक्लोसिस, ये सारे एग्जाम्पल दिए हमने इसके। सो ये था टाइप ऑफ मीडिया। इस वीडियो में हमने अब तक स्टडी किया है कि व्हाट इज द बेसिक रिक्वायरमेंट ऑफ न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट फॉर द ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया एंड हाउ व्हाट आर द टाइप्स ऑफ या हाउ मेनी टाइप्स ऑफ मीडिया आर अवेलेबल इन अवर मार्केट। होप यू विल अंडरस्टैंड। थैंक यू ऑल फॉर लिसनिंग माई वीडियो। थैंक यू।